वालेकुम। कैसे हैं सब? खैरियत से हैं? अल्लाह के फजल करम से फिर हमारा जो है वो ट्रिप प्लान हो चुका है। ये हमारा माशाल्लाह से इस सीज़न का तीसरा ट्रिप प्लान हो चुका है, यानी कि चरना के सीज़न का हमारा तीसरा ट्रिप प्लान हो चुका है। तो अब हम लोग आए हुए हैं माड़ीपुर पे, सामान वगैरह हम लोगों ने ख़रीद लिया है। अभी हम जा रहे हैं आगे की तरफ। ये माशाल्लाह भाई, इनको आप जानते होंगे, ये भी हमारे यूट्यूबर दोस्त हैं। इनका अभी जो है वो चैनल मोनेटाइज हुआ है, तो इनसे भी हमारी मुलाकात हो गई है। कैसे हैं आप फजल भाई? अल्लाह का शुक्र है, आप लोग की दुआएं। तबीयत कैसी है आपकी? आपकी दुआएं। कहाँ का प्लान है आज आपका? आज प्लान हमारा गडानी का है। आगे करें, दिखाएं। ये हमारा लंगर हो गया। आज हम आए माशाल्लाह से फ़िलहाल सखावत वाली पे, सॉरी गुड्डू वाली पे आए। अभी देखते हैं यहाँ पर इंशाल्लाह जो भी रिपोर्ट होगी आप लोगों से शेयर करेंगे। ये है, देखिए गुड्डू वाली। लंगर जा रहा है हमारा पानी के अंदर। कुछ ढूंढे खड़े हैं सामने। ये एक हो गया, ये दूसरा हो गया ढूंढा, और
काफ़ी आगे भी खड़े हैं ढूंढे। अभी देखें जो भी रिपोर्ट होगी इंशाल्लाह वो ज़रूर शेयर करेंगे। बस आपने ये है कि वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो में आप लोगों ने बने रहना है। इंशाल्लाह दिखाएंगे मज़ीद जो भी होगा, जो भी रिपोर्ट होगी इंशाल्लाह आप लोगों से शेयर करेंगे। डोर चली है नैन भाई की, और देखिए अब होता क्या है। किस्सर आ गया है, चुनिया किस्सर आ गया है। किस्सर है, हाँ किस्सर है भाई, अच्छे साइज का किस्सर आया, जबरदस्त। नैन खान फुल फॉर्म में है, आज चल रहा है धमाधम। मुल्ला आया छोटा। ये नाजरीन बारी बारी अब मछली लगना शुरू हो गई है। तो ये शानी को मछली आई है, कपरदान गुड शानी। ये नवेद भाई को अच्छी लग गई है, पहली जिंदगी में पहली बार। जिंदगी की शक्ल दिखाएं अपनी नवेद भाई आप। ये देखे भाई, ये देखे नवेद भाई हमारे। कौन सी लगी है भाई? ये ढाटी है, ढाटी। हाँ निकाल। माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त नैन खान, जबरदस्त। मुल्ला कांटे वाली, अबे एक कांटा होता है भाई सबका। माशाल्लाह देखें सूरज गुरूब हो रहा है। माशाल्लाह ढूंढे ही ढूंढे खड़े हैं। देखें समंदर के अंदर ढूंढे ही ढूंढे खड़े हैं। हम लोग हैं गुड्डू वाली पे, ये देखें चारों तरफ ढूंढे ही ढूंढे खड़े हैं, ढूंढे ही ढूंढे।
लगी है? डैमरी है। हैं? लगी है आपको? ये पकड़ना वेत, वीडियो बन गया ना तो बड़े वाले से पॉज कर दियो, बड़े वाले बटन दबा दो। कौन सा वाला? बीच वाला? नहीं नहीं, वो बड़ा ऊपर जो है तेरे अंगूठे के पास। ये साइज देखो डेमरी का, माशाल्लाह। साइज देखो डेमरी का। आहा, सही कांटे में लगी है वरना निकल जाती है। नहीं निकल जाती है। हाँ निकल जाएगी। नहीं नहीं झोला ऐसे बंद लगेगा, छोड़ दे बेबी झोला, नहीं पूरी पकड़ेगा। शापर उठाओ, शापर में डाल दो। उधर भी जाल चाहिए भाई। अरे मैया निकलो। ये डैमरी आया है जी, साइज देखें। हाँ हाँ हाँ, मैया निकलो। जाल ही निकाल रहा हूँ। ये ले जी, काशिफ भाई को भी दूसरा लगा है। इधर से आगे से काशिफ भाई को भी लगा है भाई। आगे से आ। ये नवेद भाई वीडियो बनाने में मसरूफ है। तू नहीं रोड छेड़, जानी रोड नहीं हिलाना बिल्कुल। ये इसको घुमाओ मैया को। अरे लेट को बंद अबे यार तेरे को बोल रहा हूँ मैं, तू लेट को घुमाओ ना, पकड़ लिए। मामा तू चल मामा। यार इधर दे यार, तू जाल छोड़। यार तेरे से जाल नहीं चल रहा है यार। अरे हमने पूरा घुमाएगा तो चलेगा ना। अरे घुमाने को छोड़, अभी मेरे कहाँ से घुमाऊंगा मैं हाथ मत उसको। वो डोरी खींच रहा था, हम क्या करें। आगे ना। ये जी एट अ टाइम दो डैमरी मारे हैं जी। ओ दोनों के साइज देखें। वाह जी वाह। एक मिनट रुके बाबू, इसको पकड़ेगा डोर को बस। अबे थैली दियो। यार एक थैली निकाल। ये ले काशी, ये थैली दे। ये ले जी, डैमरी आ गया है जी। चले एक मिनट रुके, इसको मैं उठा लूं, फिर उसके बाद करेंगे। यहाँ से पकड़ेगा, यहाँ से चालू करो। ये डैमरी मारा है जी। चारों आराम से डील देना इसको। माशाल्लाह माशाल्लाह। दिखाओ भाई क्या है। निकालो। काशिफ भाई उठाओ किसी को। आया भाई, अभी छोटा है, इंशाल्लाह ताला उम्मीद है बड़ा भी होगा। दूसरा आया ये आपको एक और चीज दिखाई जाए, ये अब्दुल कादिर साहब ने पकड़ा है इस साल, और VIP साइज है, और इंशाल्लाह उम्मीद ये है कि सन की साइज भी आएगा इंशाल्लाह ताला। ये है दाना। जरा जाल हटाना नवेद, इसका निकालो ना जाल से इसको। जाल हटा नवेद, डंडा इतना बड़ा कपड़े से पकड़ो ना। ऐसे ही निकाल ले इसको बस। यार गलबड़े से पकड़ लो ना, गलबड़े से साइज कांटा नहीं होता। ये देखिए
रिपोर्ट है हमारी। ये चेक करें कि सर ये मच्छी आई है सिर्फ ये, और डेमरी हमें माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है आज। ये देखें, ये डेमरी के अंदर 4 डेमरियाँ हैं थैली के अंदर, ये 2 डेमरियाँ हैं, ये नीली के अंदर भी 3 डेमरियाँ हैं, बाकी 2 डेमरियाँ ये पड़ी हुई है, ये छोटी मच्छी पड़ी हुई है। बाकी चेक करें माशाल्लाह से। ये आज की रिपोर्ट है सखावत वाली की। गुड्डू वाली पे थे, फिर सखावत वाली पे आए, और माशाल्लाह से ये हमारा ग्रुप हो गया। काशिफ भाई, ये हमारी टीम हो गई सारी। ये पीछे हमारा नाकुआ। अस्सलाम वालेकुम। वापसी हो गई है हमारी माशाल्लाह से, वापसी जा रहे हैं। और ये कि बड़ा अच्छा ट्रिप रहा हमारा। दूसरी बात ये है कि काफ़ी सारी वीडियोस हम बना नहीं सके क्योंकि बिज़ी थे सारे माशाल्लाह। डेमरी इतना लग रहा था दबा के कि हर बंदा बिज़ी था, लेकिन फिर भी उसके अलावा जो कैप्चर्स किए हमने वो तमाम इस वीडियो में। और वीडियो को आप लोगों ने पूरा देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना बिल्कुल भी। और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में।